हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम सैम है और आप देख रहे हैं सैम्स फार्मा। फ्रेंड्स, आप इस चैनल पर हेल्थ रिलेटेड मेडिसिन्स और उसके डोजेस फॉर्म और साइड इफ़ेक्ट के बारे में जानेंगे। फ्रेंड्स, ये मेरा पहला वीडियो है। इस वीडियो में मैं आपको कॉमन फीवर, कोल्ड और कफ में दी जाने वाली कुछ मेडिसिन्स के नाम बताऊंगा। कॉमन फीवर में दी जाने वाली मेडिसिन्स जैसे पैरासीटामोल और आइबुप्रोफेन, इनकी कुछ ब्रांड नेम्स हैं जैसे कैल्पॉल 650, डोलो 650, कॉम्बीफ्लैम, ब्रूपल और एमोल प्लस। इनकी जो रिकमेंडेड डोजेज हैं ट्वाइस और थ्राइस अ डे आफ्टर मील, दिन में 2 से 3 बार खाना खाने के बाद ले सकते हैं। कॉमन कोल्ड यानी ज़ुकाम में दी जाने वाली मेडिसिन्स जैसे सेट्रिजिन, फेनाइलेफ्रिन, क्लोरोफेनेरामाइन, मेलेट, लिवोसिट्रिजिन। इनकी कुछ फेमस ब्रांड नेम्स हैं जैसे सॉल्विन कोल्ड, चेस्टन कोल्ड, फ्लू कोल्ड, लावेटा, लिवोसिस। और इनके जो रिकमेंडेड डोजेज हैं ट्वाइस अ डे आफ्टर मील, दिन में 2 बार खाने के बाद। इन्हीं के साथ कुछ एंटीबायोटिक्स भी दी जाती हैं, जिनमें से कुछ पॉपुलर एंटीबायोटिक्स हैं एजिथ्रोमाइसिन, सेफिक्सिम, एमॉक्सिसिलिन। इनकी जो ब्रांड नेम्स हैं एजिथ्रोल 500, एजी 500। इनमें एजिथ्रोमाइसिन 500 मिलीग्राम और टैक्सिमो 200, सेफिक्स 200 में सेफिक्जिम 200 मिलीग्राम, मॉक्स कैप्सूल 500, एलमॉक्स 500 में एमॉक्सिसिलिन 500 मिलीग्राम तक होती हैं। और इनकी जो रिकमेंडेड डोजेज हैं वो वंस अ डे आफ्टर मील, दिन में 1 बार खाने के बाद ले सकते हैं और इसे 3 से 5 दिन तक दिया जाता है। कफ। फ्रेंड्स, कफ 2 टाइप्स होती हैं, ड्राई कफ्स और वेट कफ्स। ड्राई कफ यानी सूखी खांसी जिनमें बलगम वगैरह नहीं निकलते, इनमें दी जाने वाली मेडिसिन्स डेक्स्ट्रोमेथाफेन, क्लोरोफेनेरामाइन, फेनाइलेफ्रिन। इनकी जो पॉपुलर ब्रांड नेम है वो है कोरेक्स डीएक्स, बेनेड्रिल डीआर, एस्कॉरिल डी प्लस, बिटकॉफ डीएक्स, ग्रिलिंगटेक डीएस। इसके जो रिकमेंडेड डोजेज हैं वो 5 to 10 ml थ्राइस अ डे, 5 से 10 ml तक दिन में 3 बार दी जाती हैं। वेट कफ यानी गीली खांसी जिनमें बलगम वगैरह निकलती हैं, उनमें दी जाने वाली मेडिसिन्स एम्ब्रोक्सोल, लिवोसल्बुटामोल, ग्वाइफेंसिन, टर्बुटालाइन सल्फेट, ब्रोमेक्सिन और मेंथॉल है। इनमें पॉपुलर ब्रांड हैं एस्कॉरिल प्लस, एस्थालिन एक्स, एम्बोडिलेक्स, कफ सील्स और रेस्पिरा। और इनकी जो रिकमेंडेड डोज हैं वो 5 to 10 ml थ्राइस अ डे, दिन में 5 से 10 ml दिन में 3 बार। फ्रेंड्स, वीडियो में दी गई मेडिसिन्स के नाम बिना डॉक्टर की सलाह के इस सेवन ना करें और हमारे साथ बने रहें। कीप वॉचिंग।